गुल्लू, अब तू ये मत समझना मैं पी के बात कर रहा हूँ। तुझे तो पता ही है, 1 हफ्ता हो गया मैंने दारू से हाथ भी नहीं लगाया। हाँ हाँ चल बोल। भाई मैं मेरा घर छोड़ रहा हूँ यार। मेरे साथ भाई सोतेलो जैसा व्यवहार करते हैं ये लोग। क्यों, क्या कर दिया? भाई मैं मस्त टीवी देख रहा था तो पापा आते हैं, बोलते हैं जा पानी लेकर आ। और मेरा छोटा भाई माँ का लबड़ा 1 घंटे से बैठा ऊँट की तरह, उससे कुछ नहीं बोला, मेरे से बोल दिया। और मैंने पानी लाने से मना किया तो बोलते हैं 1 थप्पड़ दूंगा ना, माँ के लबड़े सरपट जाएगा पानी लेने। अब बता, ये कोई बोलने का तरीका होता है? और गुल्लू कोई मतलब नहीं है, तुम मेरे को मत समझा। मैं भाई सीधा तेरे घर आऊंगा, बोरिया बिस्तरा लेके, ठीक है ना? तेरे घर रहूंगा मैं। तू माँ के लबड़े सुबह फोन करियो मेरे को, मैं रख रहा हूँ अभी।